सब्सक्राइब करिए माजिद टेक्नो को, प्रेस करिए बेल आइकन को फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए। हेलो गाइस, मेरा नाम माजिद खान है। मैं आज आपको बताऊंगा कुछ ईमो की सेटिंग जो हिडन सेटिंग हो या कह सकते हैं हाँ उसकी गुप्त सेटिंग, या आपको उसकी कुछ प्राइवेसी हैं होती हैं जिससे आप अभी तक नहीं जानते। अगर आप कोई ईमो की रिंगटोन बदलनी है या कुछ उसमें प्राइवेसी लगानी है तो कैसे लगाते हैं, चलिए इसको हम बताएंगे कैसे लगाते हैं। सबसे पहले हम अपने ईमो पर जाएंगे। ईमो पर हम जाएंगे, यहाँ से 3 डॉट जो शो कर रहा हूँ वहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम सेटिंग के अंदर ही जाएंगे तुरंत। अगर आपको रिंगटोन बदलनी है तो इसमें देखिए कुछ लिखा होगा नोटिफिकेशन, ग्रुप नोटिफिकेशन, स्टोरी नोटिफिकेशन और कॉल सेटिंग। कॉल सेटिंग में हम रिंगटोन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम जहाँ पर जो हम लगाना चाह रहे हैं वो हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, जिस चीज़ को मुझे लगाना है। तो हम जैसे कोई एक सेलेक्ट कर लिए और यहाँ पर ओके कर दिए। ये देख सकते हैं यहाँ पर लिखा डीजे कार्तिक, ये रिंगटोन सेलेक्ट हो चुकी है और लग गई है। और उसके बाद आपको प्राइवेसी के बारे में कुछ प्राइवेसी पर आप पाएंगे। प्राइवेसी में कुछ ऑप्शन है जैसे लाइट सीन अवतार और रेड रिसिप्ट माइक्रो रियल टाइम चैट। लाइट सीन में आप नो बॉडी कर दें तो आपको जो आप कभी ऑनलाइन थे जैसे व्हाट्सएप में है उसी हिसाब में इसमें आप कब लाइव थे तो ये नहीं पता चलेगा। और अवतार में भी वैसा है, नो बॉडी करने में आपको कोई देख नहीं पाएगा आपका फोटो। और रीड रिसिप्ट जिससे आप जाते हैं तो वो ईमो व्हाट्सएप पर जो ब्लू टिक हो जाता है इसी में उसी तरह ये भी है। तो यहाँ नो बॉडी कहेंगे तो आप कभी भी किसी का मैसेज पढ़ लेंगे लेकिन उसको शो नहीं कहे कि आप ऑनलाइन थे कि नहीं थे, कि पढ़े कि नहीं। रियल टाइम चैट अगर इसको हम काट देंगे तो दूसरे को पता नहीं चलेगा कब आप चैट कर रहे थे, मतलब कब ऑनलाइन, मतलब सब इसी ऑनलाइन ही के बारे में है। कब ऑनलाइन थे किसी को पता नहीं चलेगा, लेकिन हम इसको ऑन ही कर रहे हैं। इस तरह आप अपनी ईमो की कुछ सेटिंग को बदल सकते हैं। और भी इसमें ऑप्शन है, आपको अगर कुछ करना हो तो कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए बाय।